अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जापान डबल शॉप से आपकी खिदमत में आजम ने हाजिर हूँ। दोस्तों ये हमारे भाई लाए हैं बाइक, हमारे पास होंडा 126 मॉडल है। कल ही इन्होंने निकलवाया बाइक और आपको मैं चेक कराऊँ। ये देखिए, इसके जरा ये आवाजें सुने। दोस्तों जैसा कि आपने आवाज सुनी है, अब हम इसका सेंटर एक्सल ग्रीस करेंगे। सेंटर एक्सल के आगे और पीछे उसका ग्रीस, उसका पीछे भी ग्रीस लगाएंगे। दूसरे नंबर पे इसकी क्लच बहुत हार्ड है, ब्रेक बहुत हार्ड है, रेस बहुत हार्ड है। कंपनी दोस्तों इसके अंदर मोबाइल नहीं लगाती। कंपनी कहती है जी स्टैंडर्ड नहीं है, जी जापानीज स्टैंडर्ड नहीं है। लेकिन वो मोबाइल ना लगाने की वजह से रेस भी हार्ड रहती है, क्लच और ब्रेक भी हार्ड रहती हैं और कुछ अर्से के बाद वैसे भी जाम हो जाती है। इसलिए हम नई बाइक में ही फोन मोबाइल देते हैं और इसकी एक्सल जो है, इनकी एक्सल भी खोल कर ग्रीस करेंगे, क्योंकि जैसे पानी लगना है, नमी आनी है, फौरन एक्सल संगार पकड़ जाते हैं और बाद में ये फिर आवाजें और ज्यादा हो जाती हैं। ठीक है, आप भी अपनी होंडा बाइक का अगर बेहतरीन काम कराना तो जापान वर्कशॉप पे लाजमी विजिट करें। अब हम इसका काम शुरू करते हैं, चलें। आगे हो